चलिए आज हम देखते हैं क्लास 10th मैथ्स के एक्सरसाइज 2.2 का फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है। फाइंड द जीरो ऑफ फॉलोइंग क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स एंड वेरीफाई द रिलेशनशिप बिटवीन द जीरो एंड द कोफिशिएंट। आपको सबसे पहले ये एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स दिया है ना। अब क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स क्या होता है, जिनकी डिग्री क्या होती है, मैक्सिमम डिग्री क्या होती है, 2 होती है, वो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स होता है। इसके जीरोस फाइंड करने हैं। जीरोस दैट मींस हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है। x की वैल्यू फाइंड करके हमें उसको वेरीफाई करना है कि जो x की वैल्यू जो जीरोस निकले हैं वो सही है या गलत। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक कंडीशन लगाएंगे। देखिए इसको मिड वैल्यू को स्प्लिट करेंगे, इसको तोड़ेंगे, मिड वैल्यू को स्प्लिट करके कॉमन निकालेंगे। जैसे 9th में इस टाइप के क्वेश्चन थे। देखते हैं कैसे करते हैं। देखो आपको फर्स्ट डिजिट और लास्ट डिजिट का मल्टीप्लाई करना है। फर्स्ट डिजिट कितनी है, 1 है। लास्ट डिजिट कितनी है, 8 है। 8 बन जा 8 और मिड में क्या लिखा हुआ है, 2 लिखा हुआ है। तो प्लस या माइनस इक्वल टू 2। देखिए आपको 2 डिजिट ऐसी लेनी है जिसका मल्टीप्लाई करने पे क्या मिले आपको 8 और प्लस और माइनस करने पे या तो प्लस करने पे या तो माइनस करने पे आपको 2 मिले। ऐसी कौन सी 2 डिजिट है जिन्हें मल्टीप्लाई करने पे 8 मिले और प्लस और माइनस करने पे 2 मिले। तो देखते हैं 4 एंड 2। देखिए 4 और 2, 4 2 जा 8 और 4 माइनस 2 कर देंगे तो क्या मिलेगा 2। ठीक है, तो हम इस मिड वैल्यू को स्प्लिट करेंगे। यहाँ एक्स स्क्वायर लिख दिया माइनस, यहाँ पे हम क्या कर देंगे 2x को अपन ने स्प्लिट करा तो क्या लिख दिया 4x माइनस 2x। देखिए 4x माइनस 2x करेंगे तो क्या मिलेगा 2x मिलेगा और ये माइनस 8 एज इट इज, है ना। अब उसके बाद एक्स स्क्वायर माइनस से ओपन करेंगे, माइनस 4x हो गया, ये माइनस माइनस प्लस 2x हो गया और ये माइनस 8 इक्वल टू 0। अब यहाँ पे ये पेयर बना है, इस पेयर में से क्या कॉमन लेंगे, x कॉमन लेंगे तो क्या मिलेगा आपको x माइनस 4। यहाँ से हम 2 कॉमन लेंगे तो x 2 4 जा 8, यहाँ पे क्या मिला आपको 4 मिला इक्वल टू 0। देखिए दोनों कॉमन आने चाहिए और सेम होने चाहिए, सेम आएंगे तभी कॉमन होंगे। तो हमने ये x माइनस 4 को कॉमन ले लिया, यहाँ पे क्या मिला x प्लस 2। देखिए यहाँ से x माइनस 4 को हमने कॉमन ले लिया तो यहाँ पे क्या बचा ओनली x और यहाँ से x माइनस 4 को कॉमन ले लिया तो क्या बचा प्लस 2 इक्वल टू में क्या हो गया 0। अब यहाँ देखिए दोनों को 0 के इक्वल में रखेंगे, x माइनस 4 इक्वल टू 0 एंड x प्लस 2 इक्वल टू क्या हो गया 0। यहाँ से x की वैल्यू निकाली तो ये माइनस था, ट्रांसफर करा तो क्या का हो गया प्लस का, और ये प्लस था यहाँ ट्रांसफर करा तो क्या का हो गया माइनस का, है ना। तो अपन ये लिखेंगे देन 0 ऑफ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। क्या आ गए आपके 4 एंड माइनस 2। ये आपने 0 फाइंड कर लिए कि इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स थे उसके जीरोस क्या आ गए 4 एंड माइनस 2। ठीक है, अब इसको हम वेरीफाई करेंगे। वेरीफाई कैसे करते हैं देखिए, यहाँ पे हम वेरीफाई करेंगे उसको। वेरीफाई करने के लिए हम यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे सम ऑफ जीरोस। जो सम ऑफ जीरोस होगा, सम ऑफ जीरोस क्या होगा भाई, दोनों जो आपके जीरोस क्या आए थे 4 एंड माइनस 2 आए थे तो अपन लिख देंगे 4 माइनस 2। तो ये किसके इक्वल होना चाहिए, माइनस कोफिशिएंट ऑफ x अपॉन कोफिशिएंट ऑफ x स्क्वायर। ठीक है, कोफिशिएंट ऑफ x और कोफिशिएंट ऑफ
एक्स स्क्वायर। अब यहाँ देखें हम कि ये कितना बचा आपका माइनस, ये कितना बचा 2 बचा। 4 माइनस 2 करेंगे तो 2, और यहाँ पे क्या आएगा माइनस कोफिशिएंट ऑफ एक्स अपॉन कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। अब यहां देखिए जो हमारा जो क्वेश्चन था वो क्वेश्चन क्या था, एक्स स्क्वायर माइनस 2x माइनस 8, यही था, एक्स स्क्वायर माइनस 2x माइनस 8। अब यहां देखिए कोफिशिएंट ऑफ एक्स, कोफिशिएंट ऑफ एक्स, एक्स का कोफिशिएंट क्या आ रहा है -2 आ रहा है, और हमारा कितना आ रहा है 2, और ये अपॉन में क्या हो गया, अपन कुछ नहीं है तो 1 ले लेंगे। कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर क्या आ गया 1 आ गया। तो इसको हम वेरीफाई करेंगे, तो इसको वेरीफाई करने के बाद देखिए कि यहां से हम इसको वेरीफाई करेंगे तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स की जो वैल्यू आ गई वो कितनी आ गई, माइनस इस तरफ चला गया तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई -2, और कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर 1 आ रहा है। देखिए कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर क्या आ रहा है 1 आ रहा है। या इसको और इजी तरीके से लिख दें तो अपन इसको ऐसा लिख सकते हैं माइनस, ये माइनस माइनस और माइनस क्या हो गया प्लस, हम इस 2 को इस फॉर्म में लिख देते हैं माइनस, और अंदर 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 लिख देंगे -2, तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, प्लस अपॉन 1, और यहाँ पे लिख देंगे माइनस कोफिशिएंट ऑफ एक्स अपॉन कोफिशिएंट कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। अब यहां कंपेयर करते हैं, देखिए माइनस, ये माइनस आ गया, कोफिशिएंट ऑफ एक्स, तो देखिए कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्या आ गया -2 आ रहा है, एक्स का कोफिशिएंट क्या आ रहा है -2, फिर कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ कुछ नहीं है तो यहाँ पे क्या आ गया 1 हो गया। तो इस प्रकार ये वेरीफाई हो गया। अब दूसरा वेरीफाई देखते हैं अपन, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, हमारे जो जीरोस थे उनका प्रोडक्ट निकालें तो ये आ गया 4 इंटू -2, ये किसके इक्वल होता है कांस्टेंट अपॉन कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। तो यहां देखिए 4 2 जा कितना हो गया -8, 8 अपॉन 1, यहाँ पे क्या आ रहा है कांस्टेंट अपॉन कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। अब देखते हैं कंपेयर करते हैं, कांस्टेंट, कांस्टेंट कितना आ रहा है -8, तो देखिए यहाँ पे कांस्टेंट कितना आ रहा है -8, ठीक है। कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर 1 है तो यहाँ पे भी 1 आ रहा है। तो इस प्रकार से हमने जो जीरोस है उनको वेरीफाई करें। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2 कि 4s स्क्वायर माइनस 4s प्लस 1। पहले इसके ये s में क्या है, एक पॉलिनोमियल्स है, हाँ, और क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स है, और इसके हमें जीरोस फाइंड करने हैं, और जीरोस फाइंड करने के बाद हमें उसको वेरीफाई करना। वेरीफाई करना बहुत आसान है। वेरीफाई करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, जैसे कि 2 फॉर्मूले होते हैं, एक तो होता है सम ऑफ जीरोस, जो सम ऑफ जीरोस है वो किसके इक्वल होना चाहिए माइनस कोफिशिएंट ऑफ एक्स, एक्स का कोफिशिएंट मतलब यहाँ एक्स है तो यहाँ पे ये पूरा जो पॉलिनोमियल्स वो एस के फॉर्म में है, तो कोफिशिएंट ऑफ एस अपॉन कोफिशिएंट ऑफ एस स्क्वायर, इस फॉर्म में आना चाहिए। जो इसका जो कोफिशिएंट है, एस का कोफिशिएंट है, और एस स्क्वायर का कोफिशिएंट आना चाहिए यहाँ पे, जो यहाँ पे लिखा हुआ है। और दूसरा होता है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस इक्वल टू होता है कांस्टेंट अपॉन कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होना चाहिए, है ना। तो हम सबसे पहले इसके जीरोस निकालेंगे, और जीरोस निकालने के बाद इसको वेरीफाई ऐसे करेंगे, सम ऑफ
जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। अब देखते हैं कैसे करें इसे। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे मिड वैल्यू को स्प्लिट करेंगे हम। मिड वैल्यू को स्प्लिट कैसे करेंगे, पहले फर्स्ट और लास्ट डिजिट का मल्टीप्लाई करते हैं, कंडीशन बनाएंगे 4 1 जा 4, देन प्लस और माइनस इक्वल टू 2। मतलब आपको एक दो डिजिट ऐसी लेनी है जिनका मल्टीप्लाई करने पे 4 आए और जिनको प्लस या तो प्लस करने पे या तो माइनस करने पे 2 आए। तो ऐसी कौन सी डिजिट है, तो वो डिजिट है 2 एंड 2। 2 और 2 को प्लस करेंगे तो कितना आएगा, 2 2 जा 4। हाँ, और 2 और 2 को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, 2 2 जा 4 और प्लस करने पे कितना आएगा 4। तो हम ये मिड वैल्यू को स्प्लिट करेंगे तो देखिए 4s स्क्वायर हो गया, इसको हमने लिख दिया 2s प्लस 2s। देखिए 2 और 2 कितना हो गया, 4s हो गया। और मल्टीप्लाई वाली प्रोसेस क्या थी कि 4 1 जा 4, फर्स्ट और लास्ट डिजिट का मल्टीप्लाई करते हैं तो 4 1 जा 4। और ये क्या आ गया, प्लस 1 इक्वल टू 0। अब देखिए 4s स्क्वायर माइनस से ओपन करेंगे माइनस 2s, और ये भी प्लस माइनस 2s हो गया, और प्लस 1 इक्वल टू 0। अब यहाँ देखिए ये पेयर बना है इसके, इस पेयर में से क्या कॉमन आ रहा है, 2 आ रहा है, क्योंकि 2 के टेबल में 2 भी आएगा 4 भी आएगा, और s भी आ रहा है तो s कॉमन ले लिया। तो यहाँ पे क्या बचा, 2s, ये पूरा कॉमन ले लिया तो -1 बचा। यहाँ से हम क्या करेंगे, कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा है, यहाँ 2s है लेकिन यहाँ पे नहीं है, तो जब कुछ भी कॉमन नहीं आता है तो वहां से 1 कॉमन लेंगे। 1 कॉमन ले लिया, 1 कॉमन ले लिया तो यहाँ पे क्या बचा, 2s। अच्छा, बाहर माइनस साइन है तो अंदर का साइन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, -1 हो गया, इक्वल टू क्या हो गया, 0 हो गया। अब देखिए 2s माइनस 1, 2s माइनस 1 बोथ आर कॉमन, 2s माइनस 1। देन यहाँ पे क्या मिला, जब 2s माइनस 1 को कॉमन ले लिया तो यहाँ पे क्या मिला आपको, 2s, और ये यहाँ से 2s माइनस 1 कॉमन ले लिया तो यहाँ पे क्या मिला, -1 इक्वल टू 0। अब इन दोनों को 0 के इक्वल में लिखेंगे, 2s माइनस 1 इक्वल टू 0। यहाँ पे भी क्या आ गया, 2s माइनस 1 इक्वल टू 0। तो यहाँ पे 2s इक्वल टू क्या आ गया, 1, s इक्वल टू क्या आ गया, 1/2। और यहाँ पे भी 2s माइनस 1 था, ट्रांसफर कर दिया +1, s इक्वल टू 1/2। तो ये हमारे जीरोस निकल गए, जो हमें जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स दिया था उसके जीरोस क्या है, 1/2 एंड 1/2। अब ये जीरोस निकल गए, अब इन्हें हम वेरीफाई करेंगे, है ना। जीरोस क्या है आपके पास में, s इक्वल टू 1/2 एंड 1/2। ठीक, अब इनको वेरीफाई करते हैं, तो यहाँ पे अपन लिखेंगे वेरीफाई। अब वेरीफाई करने के लिए मैंने आपको 2 फॉर्मूले बताए हैं, एक तो होगा सम ऑफ जीरोस, सम ऑफ जीरोस। सम ऑफ जीरोस क्या होगा भाई, आपके जो जीरोस थे 1/2 प्लस 1/2, ये किसके इक्वल होना चाहिए, माइनस कोफिशिएंट ऑफ x अपॉन कोफिशिएंट ऑफ x स्क्वायर। चलिए इनको सॉल्व करते हैं, तो इनको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, देखिए मल्टीप्लाई करके भी कर सकते हैं, 2 2 जा 4, और ये हो गया 2 + 2। ठीक है, तो 2 + 2 क्या आ गया, 4/4 हो गया। एलसीएम लेके भी सॉल्व कर सकते हैं, वैसे भी सॉल्व कर सकते हैं, जिस टाइप से सॉल्व करना वैसे कर सकते हैं आप। ये इक्वल टू क्या हो गया, माइनस कोफिशिएंट ऑफ x अपॉन कोफिशिएंट ऑफ x स्क्वायर। अब यहां देखिए ये आ गया 2 + 2 4, 4/4, तो इसको लिख दिया अपन ने कोफिशिएंट ऑफ x अपॉन कोफिशिएंट ऑफ x स्क्वायर। अब यहाँ देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, माइनस आ रहा है, और यहाँ पे प्लस में आ रहा है, तो इसको भी हम ऐसे ही लिख सकते हैं, इसको लिख दिया -4, क्योंकि माइनस माइनस क्या हो गया, +/4, और ये आ गया कोफिशिएंट ऑफ x अपॉन कोफिशिएंट
ऑफ एक्स स्क्वायर। तो देखिए एक्स नहीं आएगा इसमें, एस आएगा, पूरा एस के फॉर्म में है तो हम इसको एस लिखेंगे। ये आ गया एस, ये आ गया एस, ठीक है। कोफिशिएंट ऑफ एस ये एस स्क्वायर, कोफिशिएंट ऑफ एस ये एस स्क्वायर, कोफिशिएंट ऑफ एस और ये क्या हो गया एस स्क्वायर। अब यहाँ देखिए माइनस कोफिशिएंट ऑफ एस, माइनस कोफिशिएंट ऑफ एस क्या आ रहा है 4 आ रहा है, देखिए। हाँ, या ऐसा लिख लें अपन कोफिशिएंट ऑफ एस, ये माइनस हटा दें, ये माइनस हटा दें, कोफिशिएंट ऑफ एस, कोफिशिएंट ऑफ एस कितना आ रहा है -4, ये -4 हो गया। कोफिशिएंट ऑफ एस स्क्वायर, एस स्क्वायर का कोफिशिएंट 4 आ रहा है तो देखो कोफिशिएंट ऑफ एस स्क्वायर क्या आ गया 4 आ गया। अब दूसरी मेथड से मतलब प्रोडक्ट वाली निकालें अपन, तो यहाँ पे होगा प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस का प्रोडक्ट ऑफ जीरोस क्या होगा कि आपके दो कोफिशिएंट आए 1/2 इंटू 1/2, ये दोनों लिख लिए, इनका प्रोडक्ट कर दिया। ये किसके इक्वल आना चाहिए, कांस्टेंट अपॉन कोफिशिएंट ऑफ एस स्क्वायर। अब इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा 1/4 आएगा, ये आएगा कांस्टेंट और ये आ गया नीचे कोफिशिएंट ऑफ एस स्क्वायर। तो अब कंपेयर करते हैं, कांस्टेंट कितना आ रहा है 1, यहाँ देखिए कांस्टेंट क्या आ रहा है +1, कोफिशिएंट ऑफ एस स्क्वायर कितना आ रहा है 4, यहाँ पे आ गया 4। तो ये हम वेरीफाई कर दिए कि जो हमारे जो जीरोस आए हैं वो सही। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, देखते हैं अगला क्वेश्चन दिया है 6x² - 3 - 7x, है ना, ये दिया है। इसके हमें जीरोस फाइंड करने हैं और इसको वेरीफाई करना है। तो देखिए यहाँ पे जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स होता है उसका जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है वो होता है ax² + bx + c, मतलब पहले x² वाली पावर आती है, फिर x वाली, फिर कांस्टेंट। तो ये इस फॉर्म में नहीं दिया हुआ है, तो सबसे पहले हम इसको इस फॉर्म में लिख लेंगे। तो ये लिखा हमने 6x², ये -7x और ये -3 = 0, ये लिख दिया अपन ने। अब इसमें अपन क्या करते हैं, इसमें वो मिड वैल्यू को स्प्लिट करेंगे तो उसके लिए कंडीशन बनाते हैं। यहाँ फर्स्ट डिजिट कितनी है 6 है, यहाँ पे लास्ट डिजिट कितनी है 3 है, तो 3 × 6 = 18, ठीक है। अब तो मिड वैल्यू में क्या आ रहा है 7 आ रहा है, देन प्लस और माइनस करने पे क्या मिले आपको 7। तो ऐसी कौन सी डिजिट है जिन्हें मल्टीप्लाई करने पे 18 मिले और प्लस और माइनस करने पे 7 मिले, तो कौन सी डिजिट हो सकती है। तो देखिए 9 and 2, 9 × 2 = 18 और 9 में से 2 को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो 7 मिल जाएगा, है ना। तो हम यहाँ पे 6x² लिखा और इसको हमने लिख दिया 7x को 9x - 2x और ये क्या आ गया -3 = 0। अब देखिए 6x² ये -9x हो गया, ये माइनस देन माइनस क्या हो गया +2x हो गया और -3 = 0। अब ये पेयर बनाए, इस पेयर में से कॉमन लेंगे, इसमें से क्या कॉमन आएगा भाई 3 के टेबल में 6 भी आता है 9 भी आता है, तो हम 3 कॉमन ले लेंगे इसमें से। तो 3 कॉमन ले लिया और x कॉमन आ गया, 3 × 2 = 6x और 3 × 3 = 9। अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो यही इक्वेशन बनेगी, 3 × 2 = 6x² और 3 × 3 = 9 और ये x। अच्छा, इन दोनों में इस पेयर में से देखिए, इस पेयर में से कुछ कॉमन आ रहा है क्या, नहीं आ रहा है, कॉमन नहीं आ रहा है, तो वहां से हम 1 कॉमन लेंगे। तो ये क्या मिला आपका 2x - 3 = 0। 2x - 3 बोथ आर कॉमन, तो ये हो गया 2x - 3 और ये आ गया 3x + 1 = 0। अब यहाँ पे इनको 0 के साइड में रख के हम जीरोस फाइंड करेंगे। ये हो गया 2x - 3 = 0 और यहाँ हो गया 3x + 1 = 0। यहाँ से देखिए 2x = क्या हो गया 3 हो गया, x = क्या आ गया 3/2, ये जीरोस निकल गया x। एक और जीरोस देखते हैं,
तो ये 3x प्लस 1 इक्वल टू 0, 3x इक्वल टू क्या हो गया -1, देन x इक्वल टू क्या हो गया -1/3। तो इस क्वाड्रेटिक इक्वेशंस के जो जीरोस आए हैं, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के जो जीरोस आए हैं वो कितना आए हैं 3/2 एंड -1/3। ये दो जीरोस निकल गए। अब हमें वेरीफाई करना है कि ये सही है कि नहीं है, तो अपन इसको वेरीफाई करेंगे। तो वेरीफाई करा अपन ने यहाँ पे, वेरीफाई करेंगे तो सबसे पहले क्या होगा यहाँ पे सम ऑफ जीरो, दोनों जीरो का जो सम होगा, सम क्या होगा भाई, ये हो गया 3/2 और ये प्लस और ये क्या आ गया -1/3। ठीक है, ये किसके इक्वल होना चाहिए, तो ये होना चाहिए माइनस कोफिशिएंट ऑफ x अपॉन कोफिशिएंट ऑफ x स्क्वायर। देखिए इनको सॉल्व करते हैं तो ये आ गया, एलसीएम लिया 3 2 जा कितना हो गया 6 हो गया, देन क्रॉस मल्टीप्लीकेशन 3 3 जा 9 हो गया, प्लस माइनस -2 बन जा 2 हो गया। तो ये कितना मिला 9 - 2 कर दिया तो 7/6। ये किसके इक्वल आ गया माइनस कोफिशिएंट ऑफ x अपॉन कोफिशिएंट ऑफ x स्क्वायर। अब यहां देखिए माइनस आ रहा है तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि माइनस और -7/6, ये लिख दिया अपन ने। तो यहाँ पे ये आ गया माइनस कोफिशिएंट ऑफ x अपॉन कोफिशिएंट ऑफ x स्क्वायर। अब इसको कंपेयर करा, माइनस कोफिशिएंट ऑफ x माइनस कोफिशिएंट ऑफ x कितना आ गया -7। तो देखिए -7 आ रहा है, x का कोफिशिएंट क्या हो गया -7 और कोफिशिएंट ऑफ x स्क्वायर कितना आ रहा है 6 आ रहा है, तो यहाँ कोफिशिएंट ऑफ x स्क्वायर 6 आ रहा है। ये तो सम ऑफ जीरो से हमने इतना प्रूव कर दिया। अब अपन देखते हैं प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस तो दोनों का प्रोडक्ट कर देंगे 3/2 इंटू -1/3 इक्वल टू क्या आएगा कांस्टेंट अपॉन कोफिशिएंट, कांस्टेंट अपॉन कोफिशिएंट ऑफ x स्क्वायर। तो अब यहां देखिए इन्हें कैंसिल नहीं करिए, इनका मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो ये कितना हो गया 3 1 जा 3 -3, 3 2 जा क्या हो गया 6 और ये आ गया कांस्टेंट अपॉन कोफिशिएंट ऑफ x स्क्वायर। तो यहाँ देखिए कांस्टेंट कितना आ रहा है -3, हमारी पॉलिनोमियल्स में देखिए कांस्टेंट भी कितना आ रहा है -3। कोफिशिएंट ऑफ x स्क्वायर कितना आ रहा है 6, तो कोफिशिएंट ऑफ x स्क्वायर क्या आ गया 6। तो ये वेरीफाई हो